हाय एवरीवन, अगर आप गाड़ी चलाते समय नोट कर रहे हो आपकी गाड़ी बहुत से तरह तरह की आवाजें निकाल रही है। आवाजें मतलब कि रेटलिंग साउंड्स आ रही हैं आपकी गाड़ी से। जैसे कि कैसे, अब जैसे आप देख रहे हो आगे स्पीड ब्रेकर है तो भी सुनिएगा, ये मतलब एक टक की साउंड आती है। इसका मतलब क्या रहेगा कि कोई ना कोई चीज आपकी गाड़ी में लूज है, उसको टाइम टू टाइम कसवा लो। जैसे मेरी गाड़ी में इस वक्त आ रही है, मुझे नहीं पता कि किस चीज की साउंड है वो, बट मुझे कसवानी जरूर पड़ेगी वो चीज। तो अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसी आवाज आ रही है तो उसको जल्दी से जल्दी करवा लो। क्या पता कोई पार्ट ही हो जो कि ड्राइविंग से ही हो रिलेटेड, तो आपको आगे चलकर वो परेशानी ना दे। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। थैंक यू।